देखिए पहली दोस्तों, दिसंबर के असदुद्दीन दिन ओवैसी जी अपना एक वोट आपसे का और हमसे इस्तेमाल वोट के लिए करिए, अपील कर रहे हैं, पूरे लेकिन वोटों हम का हैं कि इधर उधर इस्तेमाल भटक करिए रहे अपनी माँ और हैं। बहनों को, दोस्तों, इधर उधर मत अफराद भटकिए, खानदान को अपने लेके सही जाइए। रास्ते को चुनिए और नौजवानों अपने से मेरी फिर से सही रहबर को गुजारिश है, चुनिए और सर को मोटरसाइकिल पे सपोर्ट बैठ के कीजिए मेरे भाई। देख के आता हूँ क्या हो रहा भारत ग्राउंड में, अनवालूम के बूथ पे क्या हो रहा। नहीं मेरे भाई, मोटरसाइकिल निकालो, अपनी अहलिया को, अपनी बहन को, अपनी माँ को, अपने वालिद को लेके जाओ, सुबह सुबह वोट डाल के आओ, उसके बाद राउंड मारो, राउंड मार के फिर चलाओ, वोट डालो, वोट डालो, वोट डालो बोल के। तो ये और आपका दोस्तों, अगर काम ये होना वीडियो अच्छा चाहिए लगा हो तो इस पोलिंग चैनल को परसेंटेज।